السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أستو مسجمايا تمسو مجوتر جمايا مرتر مام أمرتم جمايا دھرم بے جیا کرم بے جیا. ستر سال سے جو ہر سال کی طرح جلسے ہو رہے ہیں یہ تیسرا اجلاس ہے. تو مولانا سید امام مجید صاحب مغل اسلام احمد کے بارے میں بات جو ہے بتاتے تھے، ان کی یاد میں بتا رہا ہوں کہ گھر میں جو ہے چھوٹا بنتا ہو تو پردہ نہیں ہونا، اور اسٹیج پہ یہ آخری مقرر روٹے نہیں رہنا ہو. کئی لوگوں کو گھر کو چھوٹا بیٹا پیدا ہوا تو اس پر بھی اسے کاما لگاتے، اسٹیج پہ آخری مقرر رہا تو سب جگہ کھائی سے پلیٹا اٹھانے بننا پڑتا. مولانا سید امام علی صاحب کی بات آ رہی مجھے سمجھ نہیں رہا ہوں. اب جتنے لوگ بیٹھے ہیں تین دن سے سن رہے ہیں، آپ لوگ سن رہے ہیں، سن کے اپنے اپنے وطنوں میں جائیں گے اور وہاں اپنے بھائی برادر کو سنائیں گے. لیکن آپ لوگوں میں ہم لوگوں میں کچھ ایسے خاص مہمان بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سن بھی رہے ہیں اور لکھ بھی رہے ہیں اور وقت کے ہاتھ میں ان کو پہنچا بھی رہے ہیں. اس لیے ان مہمانوں کا میں خاص کر کے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس اسٹیج سے جو کچھ بھی بیان ہوئے ہیں امید ہے کہ اپنی سرکار کو صحیح سلامت پہنچا دیں گے. سب سے پہلی بات، یہ جو اسٹیج جس اسٹیج سے جو بیان کیا جا رہا ہے یہ کوئی وقت گزاری ٹائم پاس کا اسٹیج نہیں ہے، بلکہ ہندوستان کے دھارمک اتہاس یہ جو چلا آ رہا ہے اس جو ہے دھارمک اتہاس کے بھگوت گیتا کا ایک سبق پڑھتا ہوں تو سمجھ جائیے، عقل مند لوگ سمجھ جائیے کہ یہ جماعت کون سی جماعت ہے. یدا یدا ہی دھرمسیہ گلانیر بھوتی بھارتا ابھیتھانام مدھرمسیہ تدآتمانام سرجامیہم پریترانائے سادھنام وناشائے چ دشکرتام دھرم سمرپنارتھائے سمبھوامی یوگے یوگے. اور جس کرناٹک علاقے سے حضرت صاحب تبلارم جو دیندار چندر سرکر میں اعلان کیے ہیں وہاں کرڈی کائنہ میں بھی اسی کے ہے شروع کا ترجمہ آیا ہے. بھگوت گیتا کا شلوک یا کنڑا کا وچن، یہ دونوں جو ہے قرآن کریم کے سورہ مائدہ کے چند آیتوں کا ترجمہ ہے. وہ یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا من ارتد منکم عن دینہ فتن بلیاتی اللہ بالقوم. یا جتنے لوگ جمع ہوئے اس کے معنی آپ لوگ اچھی طرح سمجھتے ہیں اس لیے میں ترجمہ کرنے نہیں جا رہا ہوں. تو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو جماعت جس جماعت کی طرف سے جو جلسہ کیا جا رہا ہے یہ جماعت جو ہے سروں کے جو ہے ملانے سے ملی ہوئی
पढ़ी हुई जमात नहीं है ये, अकल से या सरों के जमा करने से बनी हुई जमात नहीं है, बल्कि अल्लाह ने अपने ख्याल के बिजली इंसानों के खुलू को बनाया है, वो खुलूबों को जोड़ने की ये जमात है, वो जो है स्टेज है, गिरों को जोड़ने वाली जमात है। जब तक दिल खुल्ब आत्मा एक जगह एक जगह नवाई होगी यानी जमा नहीं होगी, शांति हमारी होने वाली नहीं है। तो लिहाजा खास करके ये जमात यानी हिंदुस्तान की तारीख में मैं दोहरा रहा हूं, तो खास करके गवर्नमेंट के सरकार के नुमाइंदे अपनी सरकार तक पहुंचाए। जब जो है यानी कुरान की तारीख में फिरौन का जब इंसानियत पर जुल्म ज्यादा होने लगा, तो अवाम में से या उन्हीं लोगों में से मूसा नहीं खड़े हुए, बल्कि फिरौन को मूसा को पैदा करने वाला जमीन आसमान का जो अल्लाह है, अल्लाह की तरफ से मूसा उसके खातिमे के लिए आए। हिंदुस्तान की सरजमीन पर भगवत गीता के मुताबिक बता रहा हूं कि जब कौश ने मानवता पर बहुत बड़ा जो है अन्याय अत्याचार जब करने लगा, पाप जो है बढ़ने लगा, तो उस वक्त जो है किसी ने कोई यादव समाज ने यह खड़ा नहीं किया, बल्कि जो है उस कौश को पैदा करने वाला और किशन जी को भेजने वाले जो ईश्वर रब्बुल आलमीन है, उसने किशन जी को हिंदुस्तान के धरती पर प्रकट किया है। ठीक आज से 1450 साल पहले तमाम इंसानों के लिए, तमाम मानव के लिए, तमाम मानव की एकता इंसानियत की एक जति के लिए जो आखिरी अवतार अंतिम उसी कल की अवतार माहिर इतना लास्ट प्रॉफिट हजरत अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, और आपको अच्छी तरह जानते हैं मुस्तफा ने आलम कि आप खातमुल नबीयीन है, तो आपको हाशमी खानदान के लोग कुरैश खानदान के लोगों ने मिलकर आपको ये आप आखिरी नबी अलग नहीं खड़ा किया, बल्कि तमाम नबियों को भेजने वाला जो अव्वल और आखिरी जो खुदा है रब्बुल ने, उसने जो है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त के हाकिम को खात्मा करना और पाप को नाश करके मानवता को मिलाने के लिए अल्लाह की तरफ से रब्बुल आलमीन के वजर रहमत अल्लाह की तरफ से आए। आज की इतिहास में जिस जो है पुरुष को कभी पुरुष को चार वेद छह शास्त्र 18 पुराण 2 गीताएं और ईश्वर गीता कुरान और ये करके अखबार को लेकर देता हूं कि जो 100 साल इस भारत वर्ष में जिसने कहे मानवता को बांट कर जो डिवाइड एंड रूल्स को कायम करके जो अन्याय कर रहा था, फसाद बचा रहा था, आक्रमण कर रहा था, ऐसे कभी पुरुष दज्जाल को सीधी सीधी बात में गया बना जाए तो अंग्रेज था, अंग्रेज वो मामूली इंसान नहीं था, अंग्रेज जो था वो मामूली नहीं था, फिर भी उसके अंदर था शता भी उसके अंदर था, नबूत भी उसके अंदर था, हिंदुस्तान के जो अवतार ने बताया था जिसको कली पुरुष कहा गया है वो कली पुरुष भी इसी के अंदर था। ये तारीख सभी जानते हैं, लेकिन तारीख के हालात को बदलना इंसानों का काम नहीं है, बल्कि जिसकी तारीख में तारीख लिखी जाती है वही जो है वो उत्तम पहले पुरुषोत्तम जिसको कहा जाता है, इंसान और बेहतरीन इंसान जो कहा जाता है, वो जो है पुरुषोत्तम की तरफ से जब युग पुरुष के मुकाम पे इमाम और नाश के मुकाम पे आकर अंग्रेजों का खात्मा करने वाला कौन है वो मैं आपको बता रहा हूं। मैं खास करके जो है डिपार्टमेंट के लोगों को मैं गुजारिश कर रहा हूं कि सही सही सलामत आप हुकूमत को पहुंचा दीजिए, क्योंकि ये 1924 से ये जमात, ये सूफी संतों की जमात, ये अवतारों की जमात, मसीह अल्लाह की जमात, ये हुकूमत की जमात, यहां
गिरावी। हिंदुस्तान धार्मिक देश है, अगर हिंदुस्तान का धार्मिक अगर अपने आप को कहता है तुमको समझ होना चाहिए, तुमको गिरत होना चाहिए, तुमको अभिमान होना चाहिए कि हिंदुस्तान का धर्म जो है क्या कहता है मानव के लिए। अगर तुम नहीं समझ रहे, तुमको वक्त नहीं है, तो सुन लीजिए कि इस दौर में जो है जिस तरह करीब उस अंग्रेज के यहां से भगाने वाला वो दीनदास चंद्रशेखर द्वितीय प्रारब्ध युग पुरुष का ही वजूद है, जिसके लिए उस जमाने के पुलिस स्टेशन के अंदर, उस जमाने के कोर्ट के अंदर ये लिखा गया है, आज भी है। बेदलील बात नहीं करती स्टेज के ऊपर से जुमेरा हस्ती, बेदलील बेमाना जो है बात पर ऐलान नहीं करते, बल्कि तमाम नए शास्त्र पुराणों के आधार पर और हिंदुस्तान में जो खास करके सूफी संत शरण जो हुए उनके अखबार की रोशनी में ये हम बात कर रहे हैं कि वक्त के हाकिम को चाहिए तुमको जो है अगर किशनी के मानने वाले भक्तों के अंदर आप आते हैं तो आप स्वर्ग में जाएंगे, अगर कौरों के नंबर में जाएंगे तो तुम जो है नर की तरफ जाएंगे। ये पहुंचना वहां तक बात, और ये बात 1992 के अंदर लाल किला फतेह मैदान में नरसिंहराव तीनी नरसिंहराव प्रधानमंत्री थे, उस वक्त यही कहे इन खालसा सेवन के फकीर जो खड़े हुए तुमसे बात कराए, इसने वहां ये बताया था, ये दोबारा हम बता रहे जो बात ना बताए थे अब फिर हम बता रहे हैं कि वक्त के हाकिम अगर तुमको जो है हमेशा हमेशा के लिए राम राज कायम करना है, क्योंकि राम राज कायम करने के धुंध वाले भी है, लेकिन वो राम राज कायम करना वो सिर्फ ये करना जानते हैं लेकिन राम को नहीं जानते, राम को नहीं जानते हो, तो राम वो हस्ती है, या अपनी बात है राम वो हस्ती है जो बाप ने दिया हुआ वचन मां की जिद को पूरा करना और अपने राजकारण में शांति एकता को बनाए रखने के लिए उस राम ने जिस राम को आत्मा राम ने भेजा था, यादव समाज ने क्षत्रिय समाज ने राम को खड़ा नहीं किया था, राम को यादव समाज क्षत्रिय समाज या राम के नाम पर राजदान देने वाले ने नहीं खड़ा किया था, बल्कि आत्मा रामाय शांताय कैवल्य पतेय नमः, वो आत्मा राम की तरह से वो राम खड़ा हुआ था। तो उस राम राज को तुम खायल करना चाहते हैं, हमारे पास और यहां और तुमको सिखाते रामराज किसको बोलते हैं कि राम ने मां की यह हट जिद को पिता का दिया हुआ वचन को पूरा करना अपने राजकारण में समान राजकारण में शांति कायम करने के लिए उस राम ने अपने राजकारण में राजपाट को छोड़ के वनवास में चले गए। उस राम को अगर तुम समझते तो रामराज कायम होता, अगर नहीं कि तुम जो है उस राम के नाम पर राजपाट के लिए मानव को वनवास में भेजना चाहते तो तुम्हारी दुर्गति बड़ी बुरी है। ये हम नहीं कह रहे हैं, तुम्हारे शास्त्र कहते हैं, तुम्हारे वेद कहते हैं, तुम्हारी भगवत गीता कहती है, और ये सारी किताबों के इन्हें जो जिम्मेदार है वो कंजे होता जगतगुरु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इन्हें उस भविष्यवाणी में बशारत की बुनियाद पर ये जो है खानकाह सम्मेलन खाई की गई है, लिहाजा आज भी हम वक्त के हाकिम को इन्हें उस दुर्घटना से उस दुर्मरण से उस जो है हराम मौत से जहानत की मौत से बचने के लिए तुमको स्वर्ग की तरफ लेके जाने के वास्ते तुम्हारे बेटों ने तुम्हारे शास्त्रों ने तुम्हारे प्राणों ने जिस आखिरी अवतार कर दिया होगा हजरत मोहम्मद का उनका बीज मंत्र महामंत्र ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, अगर आप इसको अपने गीता भगवत गीता वेद के मुताबिक स्वीकार करते हैं हमारे काम में सुनाए सके मत करो, तुमको सुनाए सके कम से कम तुम पढ़ लो, तो यकीन है हिंदुस्तान के अंदर राम राज कायम हो सकता है। और ये जो जमात खड़ी है ये सूची संतों की है, राम राज यहां हमारे पास आगे सीखना पड़ेगा, धर्म राज यहां आगे सीखना पड़ेगा। तो यहां से यही बात मैं कहकर खत्म करता हूं कि हर साल की तरह ये तीसरा इजलास है और तीसरे इजलास से खास करके इस हुकूमत में ये जो है आसिफ नगर में खानकाह सरोवर आंगन में तीन दिन के जलसे चलते हैं, यहां के चीफ मिनिस्टर साहब, यहां के मुख्यमंत्री साहब और डिपार्टमेंट के सभी लोग जानते हैं अच्छी तरह
बात बोलते नहीं थे, तुम्हारा टाइम होगा मत उनको मालूम है, अगर इनको बोलेंगे इनका टाइम आ तो उनका टाइम भी आने वाला मालूम हो। हमारा टाइम नहीं है, हम टाइम पर आए हैं, तुम्हारे अच्छे टाइम के रहते हम ठहरे हैं। तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब को मैं दावा देता हूं, वो आए इस खान का सदारण में, इस जगतपुर में आप आओ, देखो कोई भी हो चीफ मिनिस्टर होंगे, तुम जो है हुकूमत के नुमाइंदे होंगे, ये सब बात में पहले इंसान थे आप लोग इंसान, इसलिए धर्म इंसानियत सिखाने के लिए आया है और ये देश के भी इंसानियत का जो तुमको उपदेश देता है, लिहाजा प्यार से मोहब्बत से हिकमत से हम आप लोगों को दावत देते हैं, आइए आप हमारे पास, आप समझने की कोशिश की हम लोग कौन है। बाद में कहते तो नहीं बोलना कि हमारे कोई लोग बोलेंगे, आप लोग ऐसा समझेंगे हैदराबाद में खाली फिरते हुए देख लेंगे, हम क्यों फिर रहे मारे में तुम्हारा तमाशा देखने के लिए फिर रहे, अरे तुम्हारा तमाशा देखने के लिए फिर रहे हम लोग। बस बात को यहां खत्म कर रहा हूं कि ये जमात इंसानों की अकल से या किसी समाज को जो है बनाने से नहीं बनी है, बल्कि ईश्वर अवतार जो है तरीके अवतार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसने भेजा था, उसी जो है तरीके अवतार की उम्मत में युग पुरुष बनने हजरत मोहम्मद सिद्दीक दीनदार चंद्र प्रसाद का जो आराम फरमा रहे हैं, और ये पैगाम हिंदुस्तान में राम राज खाए हुए तक, धर्म राज खाए हुए तक, हिंदुस्तान जन्नत नशान बनने तक, इस स्टेज से हरे शब्द वाले बोलकर मिल गया। यह हरे शब्द कई लोग पहले ही 1900 के है, मतलब 70 साल में ऐसे कई हरे शब्द के सर बदले हैं, पर हरा शब्द वही रहेगा, पैगाम वही रहेगा। लिहाजा हम तमाम के तमाम हिंदुस्तान के वासियों को नरक से बचने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं, ऐसा वक्त के हाकिम को भी जो है हम जो है उस नरक से बचने के लिए हम दावत देते हैं। अगर बात आपको समझ में आती है तो हमारी बात को समझने की कोशिश करो। बस मैं इतना कहकर मैं दुआ मांगी करता, क्योंकि हजरत मोहम्मद सिद्दीक अल्लाह के जो वंशज है, जो खानदान के लोग है, जो दुआ गए हैं, मैं उनको जो है दावा देते हुए अपने स्टेज से जो है कहा हूं कि आप जो दुआ के अंदाज में शुक्रिया अदा करेंगे और आप जो है अपने कहवा तैयार करेंगे। वो आपके दावा दूँ अलहमदुल्ला रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार।